السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین, نوجوانان اسلام, ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں, آج اللہ کے فضل و کرم سے دیکھتے دیکھتے چھٹی تراوی ہم پہنچ چکے ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ ابھی شروع ہوا ہے اور ہم 6 دن کو پہنچ چکے ہیں. ذرا دل تھام کر چلیں, کچھ دنوں کے بعد آپ کو پکڑنا پڑے گا, اتنی تیزی سے رمضان گزر جائے گا, ہم سوچتے رہ جائیں. بہرحال شکر ہے اللہ عز و جل کا, اللہ تعالیٰ نے ہمیں چھٹی تراوی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی, اور اس چھٹی تراوی میں چھٹا پارہ جو ہے لا یحب اللہ, اسے سننے کا اللہ نے ہمیں اتفاق دیا, اللہ نے ہمیں اس کی توفیق دی. پارے کا نام ہے لا یحب اللہ, اردو معنی ہوتا ہے بہت بہت اچھا معنی, اللہ کو پسند نہیں. اس کا اردو معنی, پارہ نمبر 6 کا اردو معنی ہے اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. انشاءاللہ قریب 20 بار میں نے کہا ہے زندگی میں تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد کیا چیز ہے جو اللہ کو پسند نہیں ہے آپ کے سامنے میں کہوں گا. 111 آیتیں اس پارے میں موجود ہیں, 2 سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں. پہلی سورت سورہ نساء کا آخری حصہ, دوسری سورت سورہ المائدہ کی 80 پر 2 آیتیں اس پارے کے اندر موجود ہیں. سورہ مائدہ بھی مدنی سورت. مضامین جہاں تک, کیا کیا مضامین بیان کیے گئے ہیں, سب سے پہلے وہی مضمون ہے جو میں نے آپ کے سامنے کہا, اللہ کو پسند نہیں ہے برائی کا چرچا. اللہ کو پسند نہیں ہے برائی کا چرچا. لا یحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول. اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا ہے, اللہ پسند نہیں کرتا ہے برائی کے چرچے. یہ پہلا مضمون ہے آج کی نماز تراویح کا. سبحان اللہ. معزز دوستوں, 2 معنی اس لفظ کے ہو سکتے ہیں. پہلا معنی یہ ہے کسی کے اندر برائی دیکھیں, اس برائی کو دوسروں کے سامنے پیش کرنا اللہ کو پسند نہیں, اللہ کو پسند نہیں. بلکہ ہمارا دین یہ کہتا ہے من سطر مسلماً سطرہ اللہ. یہ ہمارا دین ہے, ہمارے دین کی خوبی ہے, یہ ہمارے دین کے اعلیٰ اخلاق ہیں. یہ اگر کوئی کسی کی عیب کو چھپاتا ہے, اللہ اس کے عیبوں کو چھپائے. اپنے آپ کے گریبان میں جھانک کے دیکھو, ہم کتنے بڑے گنہگار ہیں. کسی اور کو مت پوچھو, کسی اور کو مت پوچھو, اپنے آپ سے پوچھو. من آنم کے من دانم, میں کون ہوں میں جانتا ہوں. فارسی میں کہتے ہیں من آنم کے من دانم, میں کون ہوں مجھے معلوم. اپنے آپ سے پوچھو تو کون ہے, اور اگر میرا ہر عیب اللہ اٹھا کے لوگوں کے سامنے ڈال دے, میں سر اٹھا کے چل نہیں پاؤں گا راستے پر, اللہ نے میرے عیبوں پہ پردہ ڈالا ہے, تو میرا بھی فرض بنتا ہے میں دوسروں کے عیبوں پہ پردہ ڈالوں. یہاں ایک دروازہ بند کرتا ہے, اللہ نے ایک دروازے کو بند کر دیا. کون سا دروازہ؟ جزاک اللہ خیر. غیبت کے دروازے کو اللہ نے ہمیشہ کے لیے بند کر دیا. کسی کی بھی برائی کسی کے پیٹ پیچھے نہیں کہیں گے آپ, کبھی نہیں کہیں گے آپ, کبیرہ گناہ ہے. یہ پہلی چیز ہے. اللہ عز و جل ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جی ہاں, لوگ ہیں اچھے نمازی, ماشاءاللہ بڑی بڑی داڑیاں ہیں, بہت خوبیاں ہیں ان کے اندر, صدقہ خیرات کرتے ہیں, مگر غیبت ضرور کریں. پیٹ کے پیچھے کیا بولتے ہیں, بیک بائٹنگ نا, برابر میری انگریزی, بیک بائٹنگ. غیبت ضرور کریں گے, پیچھے گوشت ضرور کھائیں گے. یہ بند کر دیا اللہ. الحمدللہ میں دعا کرتا ہوں آج ممبر پہ بیٹھ کے, یہاں اس مسجد میں ایک نوجوان کو جانتا ہوں,
जो कलीमा पढ़कर मुसलमान हुआ है, आज भी उसकी माँ क्रिश्चियन है, उसका भाई क्रिश्चियन है, पूरा घराना उसका क्रिश्चियन है, ये मुसलमान है, मैंने 20 साल में कभी उससे गीबत नहीं सुनी, मैंने 20 साल में कभी उसकी जबान से किसी की बुराई करते हुए मैंने नहीं सुना, सुभान अल्लाह। और ऐसे मैंने बहुत कम लोगों को, माफ कीजिएगा, उलमा को भी मैंने देखा है दूसरों की गीबत करते। अल्लाह हम सबको इस बुराई से बचने की तौफीक अता फरमाए। दूसरी चीज, बुराई का चर्चा अल्लाह को पसंद नहीं, खुद बुराई करें, चार लोगों के सामने उसे बोल के दिखाएं मैंने किया है। और उसमें एक चीज मैं कहता हूं, जी हाँ, आप सब कहेंगे और शायद कोई मुस्कुरा भी ले, कोई अच्छा फिल्म देखे, आकर दूसरों से कहते बहुत अच्छा है, जा बा मैं अब तक 4 बार देखा हूं, तू भी जा देख, ये नहीं देखा तो दो फिल्म देखने का मजा चाहिए। जी अभी 1 महीना पहले की बात, ज्यादा दूर मत जाओ, हंस रहे हैं आपको, मुस्कुरा रहे हैं, कोई आके जंग जीत गए मुसलमान, जंग जीत गए। बुराई का चर्चा एक चीज, एक फिल्म, एक गाना, एक नाच, एक नंगापन, एक बेहयाई, एक बेपर्दगी, उसे देखने के बाद तुम उसे मोबाइल, आजकल तो मोबाइल है, मोबाइल फोन में उसे लाकर तुम औरों को दिखाते हो, अल्लाह कहता है अल्लाह को यह पसंद नहीं है, सुभान अल्लाह को यह पसंद नहीं है। अल्लाह ताला हमें इस आयत पर, जो आज की नमाज तरावी की पहली आयत है, अल्लाह हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद दूसरा मजमून आज की नमाज तरावी का, करीब करीब 10 आयतें, 153 से लेकर 163 तक, कितनी आयतें हुई, आराम है ना हिसाब याद रखना, 150 पर 3 से लेकर 160 पर 3 तक की जो आयतें हैं, सुभान अल्लाह, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जो कत्ल किया गया, करने की कोशिश की गई, कत्ल तो नहीं किया गया, करने की कोशिश की गई, उसके जिम्मन में अल्लाह तबारक व तआला ने बताया ये जो यहूदी हैं इनकी जो बुराइयां हैं अल्लाह ने तरतीब से गिनाया, सुभान अल्लाह, तरतीब से। और उन बुराइयों में एक बुराई देखो, फिर ये भी मिल जाता दोनों में से, एक बुराई यहूदियों की, ये भी अल्लाह कहता है वो कौलिहिम इन्ना कतलल मसीहा, बड़े जोर से बोलते थे, बड़े शान से बोलते यहूदी, हमने मारा है मसीह को, सुभान हमने मसीह को मारा है। और आज ये लोग जानते हैं, दोनों जानते हैं मारा किसने है, उनके हिसाब से, हमारे अकीदे के हिसाब से अल्लाह अज़्ज़ व जल ने जो है ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान में उठा लिया है, और इंशाअल्लाह क़यामत की बड़ी निशानियों में एक निशानी है, ईसा अलैहिस्सलाम दमिश्क की जामिया मस्जिद के मशरिकी मिनारे पर उतरेंगे इंशाअल्लाह ताला, असर की नमाज के लिए इकामत हो चुकी होगी, नमाज पढ़ाने के लिए मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह ये नाम के एक आदमी सामने खड़े रहेंगे, ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, ऐसे आएंगे पानी खतरे टपक रहे होंगे, बालों से खतरे टपक रहे होंगे, लंबी नाक रहेगी, खूबसूरत चेहरा रहेगा, उन्हें देखकर वो जो मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह है वो पीछे आएंगे कि एक नबी आ गए हैं, तो वो कहेंगे मुझे हुक्म यह दिया गया है कि मैं तुम्हारे पीछे नमाज पढ़ूं, अल्लाह के रसूल ने कहा मेरी उम्मतियों में एक उम्मती वो भी है जिसके पीछे एक नबी नमाज पढ़ेंगे, मोहम्मद बिन, क्या नाम उनका, उनको ही महदी कहते हैं, उन्हीं का नाम है मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह, हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के खानदान से आएंगे इंशाअल्लाह, और उन्हीं को महदी कहते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम। तो वो एक गुना बताया गया, और अच्छे अंदाज में अगर कोई नौजवान पढ़ना चाहता है इब्ने कसीर खोल के, ये जो आयतें मैंने कही 153 से लेकर 163 तक, कैसे मारने की कोशिश की गई हजरत ईसा को, कौन से घर में मौजूद थे, कितने लोग बैठे हुए थे, कैसे अल्लाह ने उन्हें बचा लिया, ये सारा वाकया आज की नमाज तरावी का हिस्सा है, सुभान अल्लाह। आपकी निगाहें मुझे कह रही हैं कुछ भी न को बोलो, खाली एक वाकया बोलो, हमारे लिए बस है, क्या भाई जी, चले आगे चले। कितने नबियों को अल्लाह ने दुनिया में भेजा, आज है नमाज तरावी में 164 आयत नंबर, आयत नंबर 164 सूरह सूरह निसा, व रुसुलन कद कससनाहुम अलैका मिन कबल, बहुत से रसूलों को हमने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका किस्सा आपसे बयान कर दिया, अल्लाह के नबी को अल्लाह ने बयान कर दिया बहुत से नबियों का किस्सा, व रुसुलन लम नक्सुसुम अलैक, बहुत से नबी ऐसे हैं हम बोले भी नहीं वो कौन है, सुभान अल्लाह। आपके इल्म में ये बात होगी जो मुस्तकिल मेरे दरसों में बैठते रहते हैं, जो लोग जो खासकर कुरान के दरस में वो जानते हैं अल्लाह ने कितने नबियों को भेजा है, अल्लाह ने कितने नबियों को भेजा है,
अच्छी, ओ माशाल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैर। एक तरीके से ये जवाब सही है बच्चे का ही, इसकी 3 साल उम्र रहेगी बच्चे की या 4 साल रहेगी, एक तरीके से ये जवाब सही है। कैसे? कुरान में सिर्फ 25 का ही जिक्र है, 1 लाख से ज्यादा अंबी आए हैं मगर कुरान में सिर्फ 25 का तस्किरा है। अल्लाह ने वही कहा, कुछ नबियों के बारे में हमने तुमसे कहा है और कुछ के बारे में हमने नहीं कहा है। 1 लाख नबी भी नहीं है कुरान में, सिर्फ 25 नबियों का जिक्र है। हमारे इबरत के लिए, हमें अमल करने के लिए जो नबियों का जिक्र जरूरी था अल्लाह ने वो पेश किया है कुरान मजीद के अंदर। ये आज की नमाज तरावी का हिस्सा है। इसके बाद 80 पर 2 आयतों की एक सूरत शुरू होती है, सूरह का नाम है सूरह अल, जोर से, माईदा। जी हाँ, माईदा का उर्दू माना क्या है? जरा जोर से बोलो, दस्तरखान। क्या? माशाल्लाह, माईदा का उर्दू माना क्या? दस्तरखान। सुभान अल्लाह, यह जिक्र कल के पारे में है। ईसा अलैहिस्सलाम से उनके हवारियों ने पूछा था, अगर आप सच्चे रसूल हैं अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह आसमान से दस्तरखान उतारे और उस दस्तरखान से हम खाएं, तब हम मान लेंगे कि आप सच्चे रसूल हैं। जी नकुल मिनहा, और हमारे दिलों को इत्मीनान हो जाएगा। कल आ रहा है वो, सुभान अल्लाह। मगर ये जो सूरत है 80 पर 2 आयतों की, बहुत सारे पैगाम, पहला पहला पैगाम, पहली आयत सूरह अल माईदा की, या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिल उकूद। पढ़ो यह आयत मेरे साथ। जी छोटी ही आयत बोला, या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिल उकूद। ए मोमिनो, अहदो पैमान पूरे करो। ए मोमिनो, जो वादे करते हो अल्लाह से, जो वादा किया है उसे पूरा करो, और एक दूसरे से जो अहद और पैमान करते हो ऐ मोमिनों से मुकम्मल करो। सुभान, मैंने सोचा है, कुछ नोट भी किया है, ये टुकड़े पर कुछ बोलने की मैं कोशिश करूंगा। इसके बाद आयत नंबर 2, पहली आयत में ये, दूसरी आयत। देखो जिंदगी में किसी की भी मदद करना है, अल्लाह ने कहा 2 चीजों पर मदद करो, 2 चीजों पर मदद ना करो। तकरीबन मैं कितनी बार बोला हूं ये आयत भाई, जो 20 साल से मेरे साथ हैं वो मुझे गवाही दें, कितनी बार बोला हूं यह आयत में अब तक? जी चले मैं ही बोल देता हूं, वह तआवनु अलल बिर्रि वत्तक्वा। कहीं भी कुछ हो रहा है, मदद करना है, ये 2 बातें अल्लाह कह रहा है, एक दूसरे की मदद करो। वह तआवनु, एक दूसरे की हेल्प करो, मदद करो, अलल बिर्रि वत्तक्वा, 2 चीजों पर, एक बिर है और एक तकवा है। क्या क्या चीजें हैं? तो बिर नेकी, बिर किसे बोलते हैं? नेकी। तकवा तो आप जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कहीं भी नेकी का काम हो रहा है मदद करो उसकी, इंशाल्लाह आपसे हो रहा है करो मदद। वह तकवा और तकवे का काम हो रहा है मदद करो, 2 चीजों पर मदद नहीं करना। वो तुम्हारे वालिद भी रहे, तुम्हारा सगा भाई भी रहे, तुम्हारा दोस्त भी रहे। गौर से सुनो, खासकर ये मोहल्ले वालों को इसकी सख्त जरूरत है। जी हाँ, कई कुबा इसका मर्डर कराया, पुलिस वाले जब पूछते मुझे मालूम नहीं, दोस्त बुलाया मारो मार बोला नहीं, क्या है? कितने कत्ल के केसेस हैं जी, फ्रिजर टाउन में भरी भरे रोड पे मारते हैं मामूली लड़के, छोटे छोटे लड़के, 18-19 साल के लड़के, मारने वाले को मालूम भी नहीं है मार क्यों रहा है, दोस्त ने बुलाया। इसलिए दोस्त की दोस्ती अल्लाह से ज्यादा है, दोस्त की दोस्ती रसूल की मोहब्बत से ज्यादा है, दोस्त की दोस्ती दीन से बढ़कर है तेरे लिए। तू कौन सा मुसलमान है? तू कहां का मुसलमान है तू? सुभान अल्लाह। जी यहां अल्लाह कहता है 2 चीजों में कभी मदद ना करो किसी की, कभी मदद नहीं करना। क्या है 2 चीजें? वो 2 चीजें क्या हैं जी? अल्लाह खुद कह रहा, वला तआवनु, नहीं करना मदद, कभी नहीं करना, तुम्हारा बाप रहा तो भी नहीं करना मदद उसकी। 2 चीजों में क्या है 2 चीजें? रोक लेता हूं या बोल के आगे लिख लो, अमल करेंगे, अमल होगा इंशाल्लाह। अल्लाह मुझे पहले, फिर अल्लाह आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। जी 2 चीजों पर जो अल्लाह ने कहा, वला तआवनु, जी क्या है आयत उसके बाद कोई बोल सकता है? अलल इस्मि वल उदवान, जज़ाकल्लाहु खैर। कहीं बुराई हो रही है उसकी कभी मदद नहीं करेंगे, साफ बोल दो नहीं करूंगा मदद में तेरी, इसमें मैं तेरी मदद नहीं करूंगा, और दुश्मनी में मदद मत करो। सुभान अल्लाह, यही सेकेंड लफ्ज है ना, दुश्मनी, दुश्मनी में मदद ना करो, यह अल्लाह का फरमान है। तुम नमाज तरावी पढ़ चुके हो, 6ठा पारा सुन चुके हो, 6ठे पारे में सूरह माईदा की यह 2री आयत है,
कभी भी अल्लाह अल्लाह से अगर तुम्हें मोहब्बत है, ये दो चीजों पर आप मदद नहीं करेंगे इंशाल्लाह। इसके बाद आयत नंबर 3, बहुत बड़ी आयत, बहुत बड़ी आयत, आयत नंबर 3, इतनी बड़ी आयत आप जानते हैं, मैं खाली शुरू करूंगा तो आप मुझे बोल देंगे इंशाल्लाह। यहूदी ने आकर हजरत उमर से कहा था, यह आयत आज की पूरे कुरान में, ये आयत, आयत नंबर 3 सूरह माईदा, यहूदी ने आकर हजरत उमर से कहा, एक आयत है तुम्हारे कुरान में, हमारे पास होती तो हम ईद का दिन मना लेते, वो आयत जब नाजिल होगी। उमर ने क्या जवाब दिया, हजरत उमर ने क्या जवाब दिया, हजरत उमर ने उस यहूदी को जवाब क्या दिया, भाई आप मेरे साथ नहीं हैं, हमारा कनेक्शन चल रहा है एक दूसरे के साथ। अरे भाई हजरत उमर ने जवाब क्या दिया, अल्लाह जजाए खैर दे आपको, बारक अल्लाह होती को, अल्लाह खैर बरकत दे आप जी। यहूदी ने जब ये कहा, इतनी बड़ी आयत, यहूदी कह रहे हैं भाई सामने वाला, तुम्हारे कुरान में इतनी बड़ी आयत है, अगर हमारे पास होती हम ईद का दिन मना लेते। हजरत उमर ने कहा, पहले से वो दिन दो ईदें थी हमारे पास, एक जुमा भी था और एक अरफा भी था, उस दिन ये आयत उतरी है, अल्योम, पढ़ लो पढ़ो, अल्योम अकमलतु लकुम दीनकुम وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا۔ آج کی نماز تراویح کی آیت کریمہ ہے، اللہ سے دعا کرو اللہ اس آیت کو سمجھ کر علماء کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دین مکمل ہو گیا ہے، کسی کو اپنے طرف سے دین میں کوئی نئی چیز لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی آیت میں پہلے حصہ کیا ہے معلوم، 11 طرح کے جانوروں کو تم نہیں کھا سکتے، کتنے جانور، جانوروں میں گائے ہو یا بکری ہو، 11 طریقے کے جانوروں کا نام اللہ نے لیا، اور ساتھ میں اللہ نے یہ کہا یہ حرام ہے تمہارے۔ گزشتہ سال بھی میں بولا تھا، کھانے کی بات آتی ہے تو کوئی سوتا نہیں جی، خاص کر کھانے کی، وہ بھی گوشت کی، کھانے کی بات۔ حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ به والمنخنقۃ والموقوذۃ والمتردیۃ والنطیحۃ وما اكل السبع الا ما زكيتم وما ذبح على النصب وان تستقسموا بالازلام۔ عربی میں پڑھا میں نے اور انگلیوں میں اشارہ کر کے میں نے گن بھی دیا، کتنے ہوئے 11۔ کیا آپ جا کر، یہ تیسرے نمبر کی آیت ہے، آپ اگر پڑھ لیں گے تو میں ترجمہ نہیں کروں گا، آپ اگر نہیں پڑھیں گے تو میں ترجمہ کر کے بتا دوں گا، مگر وقت آپ جانتے ہیں کسی کا بھی ایک تفصیل سے نہیں ہو پائے گا۔ پڑھ لیں گے آپ انشاءاللہ، آپ پڑھ لیں گے آیت کریمہ انشاءاللہ۔ آیت نمبر 6، اس کے بعد یہ دو آیتیں میں ضرور کہوں گا انشاءاللہ، کہہ کر آگے جانے کی کوشش کروں گا۔ آیت نمبر 6، وضو کیسا بنانا، چھٹی آیت، اور تیمم کی آیت۔ وضو اور تیمم کو ملا کر اللہ عز و جل نے ایک ہی آیت میں بیان کیا، آج وہی آیت میں میرا درس شروع کرنے کے لیے میں پڑھا ہوں، سبحان اللہ۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا قمتم الى الصلاه، جب تم نماز کا ارادہ کرو، جب تم نماز کو کھڑنے کے لیے جاؤ، اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم، اپنے چہرے کو دھو لو، وايديكم الى المرافق، اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھو لو، وامسحوا برؤوسكم، اپنے سر کا مسح کر لو، وارجلكم الى الكعبين، اور اپنے پیروں کو ٹخنوں تک دھو لو۔ سبحان اللہ، یہ قرآن کی آیت ہے، یہ قرآن وضو کے بارے میں، تیمم کے بارے میں۔ اس کے بارے میں دو باتیں میں نے کبھی نہیں کہا، مجھے لگتا ہے یہ 20 سالوں میں میں نے صرف ان آیتوں کو چھیڑ کے چھوڑ دیا ہے، یہ دو چیزیں میں کہوں گا انشاءاللہ، پھر موقع رہا تو پھر کسی اور پر ہم چلتے ہیں۔ پہلی چیز، عہد و پیمان پورا کرو، یہ ایک بات، اس پر دو باتیں کرتے ہیں۔ دوسرا، وضو کی آیت، یہ دو آیتوں پر زیر گفتگو کریں گے انشاءاللہ، 10 منٹ 12 منٹ ہمارے موجود ہیں، پھر وقت رہا تو آگے جائیں گے۔ کیا بولتے بھائی انشاءاللہ؟ عہد و پیمان بہت بڑی بات ہے، اللہ عز و جل سے دعا کرو اللہ تبارک و تعالی ہمیں عہد و پیمان پورا کرنے والا بنائے۔ دو قسم کے عہد، ایک وہ عہد ہے، غور سے سننا، میرے ساتھ رہنا انشاءاللہ، میرے ساتھ رہنا 10 منٹ یا 12-15 منٹ میکسیمم۔ دو قسم کے عہد ہیں، ایک وہ عہد ہے جو انسان اللہ سے کرتا ہے، اور ایک دوسرا عہد، وعدہ وہ ہے جو انسان کے ساتھ کرتا ہے۔ دونوں وعدوں کو پورا کرنا ہے۔ اللہ سے ہم نے کیا وعدہ کیا ہے؟ اللہ سے ہم نے کیا جی، جزاک اللہ، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، ہم نے اللہ کو رب مانا ہے، ہم نے اللہ سے وعدہ کیا ہے، اللہ تیرے جو احکامات ہیں ہم اس پر چلیں گے، اللہ کے احکامات پر چلنے کا ہم نے وعدہ کیا ہے،
उस वादे को निभाने की कोशिश करो, पहली चीज। दूसरी चीज, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से जो वादा करता है उसे। सहाबा इकराम ने, एक सहाबी इतने खूबसूरत थे, इतने खूबसूरत थे, सुभान अल्लाह, उनके बारे में आता है, सिर्फ मैं उनकी सिफत बयान करूंगा, आप नाम बोल देंगे इंशाअल्लाह। जे मक्के की गली से गुजरते शाम तक उस गली में उनकी खुशबू रहती। क्या नाम है बोलो? मुसाब बिन उमैर, सुभान अल्लाह। एक मर्तबा एक लिबास पहनते, कहते हैं कि दोबारा नहीं पहनते थे लिबास। जी हाँ, अल्लाह के रसूल ने कहा मैंने मक्के में, नबी के अल्फाज, अहसन लिम्मतन, इससे खूबसूरत नौजवान, इससे ज्यादा हसीन नौजवान, इससे ज्यादा साफ सुथरा नौजवान मैंने नहीं देखा। वो नौजवान सोया हुआ था मदीने के अंदर, मैदान था ओहद का। कौन सा मैदान? ओहद का मैदान था। पैर पर चादर घसीटते तो सर खुल जाता। शहीद हो गए थे वो, शहीद हो गए। इस उम्मत के पहले एम्बेसडर हैं वो, इस उम्मत के पहले एम्बेसडर। इस उम्मत में अल्लाह के नबी मदीने को जाने से पहले सबसे पहले सफीर, उर्दू में कहते हैं, अंग्रेजी में एम्बेसडर कहते हैं, सुभान अल्लाह, दाई थे वो, अल्लाह के नबी ने भेजा था। चेहरा ढांपते तो पैर खुल जाते, पैर ढांपते तो चेहरा खुल जाता, इतना खूबसूरत। उनके जनाजे पे लाश पर खड़े होकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कुरान की आयत पढ़ी, मिनल मुमिनीना रिजालुन सदकु मा आहदुल्लाह अलैह। मुसलमानों में बहुत से मुसलमान ऐसे हैं उन्होंने अल्लाह से जो वादा किया है, यही ना, यही तो बातचीत चल रही, अल्लाह से जो वादा किया है वो मुकम्मल कर लिया है, और ये नौजवान भी उन्हीं में से है। अल्लाह से जो वादा किया वो वादा इसने मुकम्मल किया है। अल्लाह हमें हजरत मुसाब जैसा बनाए। कैसा कैसा बनाए? अल्लाह हमें हजरत मुसाब बिन उमैर जैसा बनाए रजी अल्लाह अन। अल्लाह से किए हुए वादे, ये एक इंसान दूसरे इंसान से वादा करता है, इसके बारे में मैं एक हदीस पढ़ता हूं और बात आगे लेकर जाता हूं। अल्लाह हमें वादा निभाने की तौफीक अता फरमाए। जी हां, दो बातें जहन में रख लो। अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन इस हदीस पर अमल करेगा? जी हां, अगर किसी को जरा नींद आ रही है तो उनसे जरा पूछो, ऊपर से डायरेक्ट कनेक्शन है उनका आसमान से। कौन अमल करेंगे भी इंशाल्लाह ये हदीस पर? अल्लाह, चलो मैं दुआ करता हूं अल्लाह से, अल्लाह मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह के रसूल कह रहे हैं, हदीस मुस्लिम में है, रमजान के महीने में मस्जिद में बैठकर हाथ उठाकर तुमने वादा किया है, वादा किया है, वादा नहीं तोड़ना इंशाल्लाह। क्या है? अबू हुरैरा कहते हैं रज़ी अल्लाहु अन्हु, सलासतुन नखसमुहुम यौमल क़ियामा, तीन लोग ऐसे हैं दुनिया में, लोग से मुराद तीन किस्म के लोग। अल्लाह कहता मैं क़ियामत में उनका दुश्मन रहूंगा, मैं क़ियामत में उनका हरीफ रहूंगा, सही तर्जमा खत्म का, मैं कयामत में उनका दुश्मन रहूंगा। कौन रहेगा? अल्लाह दुश्मन रहेगा। जाओगे किधर, कहां जाओगे? तीन किस्म के लोग ऐसे हैं, रोज कयामत अल्लाह उनका दुश्मन रहेगा, जाओगे कहां? सुभान अल्लाह। पहला आदमी कौन है? रजुलुन अतोबी थुम्मा गदर। एक पहले नंबर पर वो आदमी है मेरा नाम लेकर वादा करता है, अल्लाह का नाम लेकर वादा करता है, अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूं ये काम मैं छोड़ दूंगा, अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूं मैं ये करूंगा, मेरा नाम लेकर वादा करता है, फिर वादा तोड़ देता है। ऐसे नौजवान और ऐसे लोग जितने भी हैं अल्लाह उनका दुश्मन रहेगा, तैयार रहो अल्लाह से दुश्मनी के। जी कभी भी वादा करने से पहले, जब से ये हदीस मैं पढ़ा, कोई भी मुझे बयान को बुलाता है बहुत सोचता हूं मैं, क्या मैं जा सकता हूं? नहीं जा सकता, इसलिए कि वादा करूं और ऐन वक्त पर फिर तोड़ दूं तो मैं इस हदीस की रोशनी में आ जाऊंगा। और मैं वो दुश्मनी नहीं बोलना चाहता हूं, छोटी चीज के लिए बड़ा खसारा मैं नहीं करना चाहता हूं। पहले नंबर पर वादों को निभाने की कोशिश करो इंशाअल्लाह ताला। सेकंड नंबर पर वरजुलुन बाअ हुर्रन फाकल समना। दूसरे नंबर पर वो आदमी जिसने आजाद आदमी को बेचकर उसकी कीमत खा ली। आज के जमाने में ये बेचना, गुलामों को बेचना हमारे सामने नहीं है, अल्लाह के नबी के जमाने में था, हो सकता कयामत तक आए। तीसरे नंबर पर भाई गौर से सुनो, ये तीसरा जो लफ्ज है गौर से सुनो, सुभान अल्लाह। वरजुलुन इस्ताजरा अजीरन, तीसरा आदमी वो है किसी को काम पे रखा, कोई भी काम दिया उजरत पर, उजरत समझते हैं, उजरत पर काम को रखा, फस्तौफा मिनहु, पूरा काम ले लिया, और जब पैसे देने की बारी आई वलम युअतीही अजरा,
काट काट के पैसे देता है, काट काट के, टाइम पर नहीं किया, काम जैसा बोला था वैसा नहीं किया, तूने वक्त ज्यादा ले लिया, रेडी रहो, तैयार रहो अल्लाह से लड़ने के लिए। ऐसे जितने भी लोग जो किसी को उजरत पर रखते हैं, काम होने के बाद उसका पेमेंट काटते हैं, ऐसे सारे लोगों के लिए सही मुस्लिम की यह हदीस है, अल्लाह उनका दुश्मन रहेगा रोजे कयामत। अल्लाह से डरो मेरे भाई, ये सूरह अल माईदा की पहली आयत करीमा है। अल्लाह से मैं भीख मांगता हूँ, वक्त होने को करीब है, अल्लाह इस आयत पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। दूसरा एक टुकड़ा जो मैंने कहा वजू और तयम्मुम का, क्या ये सुनेंगे आप इंशाल्लाह? जी, वजू के बारे में कुछ बातें मैं कहूंगा, आप उसे एक एक करके दिमाग में रखना इंशाल्लाह, 5 मिनट इंशाल्लाह। पहली चीज, वजू उम्मत मोहम्मदिया की क़ियामत के रोज पहचान है। नहीं समझ में आई बात? क़ियामत में सारी उम्मतें रहेंगी ना, सारे नबियों की उम्मतियां रहेंगी, तो कैसे पहचानेंगे ये उम्मत मोहम्मदिया है? अल्लाह के रसूल से सवाल किया गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, गुर्रम मुहज्जलीन, गुर्रम मुहज्जलीन, जितना वजू बनाते हैं, वजू का पानी जहां जहां तक जाता है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उतना हिस्सा चमक रहा होगा क़ियामत में। फिर नबी का एक लफ्ज है, जिसे अपनी चमक बढ़ाना है उसे जरा और ऊपर तक धो लिया करो। सुभान अल्लाह, जिसे अपनी चमक बढ़ाना है, चमक बढ़ाने के लिए क्या क्या नहीं करते तुम लोग, जिसे अपना अपनी चमक बढ़ानी है रोज़े क़ियामत, नूर बढ़ाना है, जरा ऊपर तक धो लिया करो। सारे लोगों में उम्मते मोहम्मदिया के ये हाथ, ये पैर, ये पेशानी, ये जितने भी आज़ा हम धोते हैं, ये चमक रहे होंगे। अल्लाह हू अकबर, रोज़े क़ियामत एक बात हो गई। दूसरी बात, यह हदीस मैंने नोट की है, वजू का पानी जहां लगता है, इसे गौर से सुनना, वजू का पानी जहां लगता है जहन्नम की आग भी उसे जला नहीं सकती। नहीं समझ में आई बात? बात समझ में आई? जो हिस्से में वजू का पानी लगता है उतने हिस्से को आग भी नहीं छू सकती। सुभान अल्लाह, हदीस सुन लीजिए। जी हां, हदीस के रावी हजरत अबू हुरैरा हैं रजी अल्लाह अन्हु, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحمد لالو سيدي ہیں ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللہ کے رسول نے فرمایا صلى الله عليه وسلم من حافظ على الصلوات الخمس على وضوئها, جو وضو کے ساتھ نمازوں کی حفاظت کرتا ہے سبحان اللہ, تو ایسے آدمی پر جہنم کی آگ حرام ہے۔ وضو بڑا اہم ہے۔ دو باتیں ہوں ہے, سننا چاہیں گے؟ مجھے ایسا لگ رہا نہیں ہے, سامنے سے کنیکشن مس ہو رہا ہے۔ جی, تیسری چیز وضو کے بارے میں, दिल को छू जाती है हदीस ये, वजू जैसे बनाते हैं गुनाह झड़ते हैं। क्या झड़ते हैं? ये मेरे लिए बड़ी बात नहीं, बड़ी बात अल्लाह के रसूल का एक लफ्ज है जो मैं हदीस नोट करके लाऊं, मुस्लिम की हदीस है। सुभान अल्लाह, खरजत खताया मिन जसदी, उसके जिस्म से गुनाह झड़ते हैं। बात यहां खत्म नहीं हुई, ये बड़ी बात है। कहां तक? हत्ता तखरुज मिन तहती अज़्फारिही, हत्ता तखरुज मिन तहती अज़्फारिही। अल्लाह के रसूल कहते हैं वजू बनाते वक्त गुनाह झड़ते हैं, नाखून के नीचे से भी झड़ते हैं। अल्लाह के रसूल ने क्या कहा? ये नाखून के अंदर से भी, सुभान अल्लाह, नाखून के नीचे से गुनाह झड़ते हैं। ये हमारी निशानी है, गुनाह झड़ने का सबब है, ये जहां लगता है जहन्नम का, जहन्नम की आग उसे जला नहीं सकती है। इसमें सुभान अल्लाह, अल्लाह से दुआ करो अल्लाह हमें सही वजू बनाने की तौफीक अता फरमाए। अगर कोई वजू बनाए और उसके बाद एक दुआ पढ़े, क्या दुआ है वजू के बाद की दुआ? जोर से कोई एक बोलो इंशाल्लाह, जोर से बोलो बेटे। जी माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम। जो ये दुआ पढ़ लेगा, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, वजू सही बनाना, मगर अच्छे से वजू बनाया, करेक्ट वजू बनाया, फिर ये दुआ पढ़ लिया, ये भी मुस्लिम की हदीस है। इतने छोटे अमल पर, हमारे हिसाब से ये अमल छोटा है, इतने अमल पर जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। जन्नत के 8 दरवाजे वजू बनाने पर, वजू बनाकर दुआ पढ़ने पर जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह, वजू की फजीलत बहुत ज्यादा है मेरे भाई, सही से वजू बनाने की कोशिश करें। ये वजू के बारे में आयत गुजरी, मैंने दो बातें बता दी। तयम्मुम, अक्सर बीमार लोग हो जाते हैं, तयम्मुम करने की जरूरत पड़ती है। मैं बुखारी की एक हदीस नोट किया, तयम्मुम की आयत, मेरे प्यारे बच्चों
उलमाए किराम मुस्तकबिल के इधर आ जाओ, जी हाँ इधर आ जाओ, जरा खामोश बैठो इंशाल्लाह ताला। तयम्मुम की आयत इंशाल्लाह, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा, मैं देख रहा हूँ आज भी एक बाप मेरे पास आए थे, बाप बेटे की लड़ाई में बाप ने जाके पुलिस में कंप्लेंट बेटे के खिलाफ किया। ऐसी वक्त चल रहा है और तकरीबन 15 साल से एक बाप मेरे पास आते हैं, हमेशा कहते हैं मेरा बेटा अल्लाह से दुआ करो, मेरा हक मार लिया है, मेरा हक मार लिया है, अल्लाह से दुआ करो ये बुढ़ापे में उसे मेरा हक देने की अल्लाह उसे तौफीक अता फरमाए, केस चल रहा। जी हाँ, ये आयत करीमा, ये तयम्मुम की आयत में एक सबक है, इसीलिए मैंने ये बोलने का इरादा किया है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, बुखारी की हदीस, ये आखिरी बात इंशाअल्लाह ताला, बुखारी की हदीस है, हजरत आयशा कहती है हम सफर में जा रहे हैं, बैदा एक जगह है, कौन सी, मक्का और मदीने के बीच में आती है, बैदा मकाम पर मेरा हार मुझसे गुम हो गया, सोने का हार, जी हार मुझसे गुम हो गया, होता है कभी कभी, अगर वहां हुआ तो यहां भी होता है। अगर हजरत आयशा से ये हुआ है रजी अल्लाह अन्हा, सही बुखारी 4607, आज भी किसी बच्ची से हो सकता है, उसे इल्जाम ये नहीं देना तू जाकर मां बाप को देकर आ गई, कभी कभी गुम हो जाता, हजरत आयशा से हो गया रजी अल्लाह अन्हा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा हार ढूंढो भाई, यही कहीं रहेगा। हार ढूंढते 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 सुबह का टाइम हो गया, फजर की नमाज का वक्त हो गया है, टाइम जा रहा है, पानी नहीं है, और सहाबा नमाज पढ़ना चाह रहे हैं, पानी नहीं मिल रहा है सहाबा को। सहाबा ने आकर अबू बकर सिद्दीक से कहा, अल्लाह के रसूल से नहीं, अबू बकर सिद्दीक से कहा देखो इनका हार गुमा, इनकी वजह से ये हमें तकलीफ हो रही है, हम लोगों को नमाज का टाइम हो रहा है, परेशानी हो रही है, दूर दूर तक पानी भी नजर नहीं आ रहा। अबू बकर सिद्दीक क्या हुआ, अब अरबी में पढ़ता हूं, फजा अबू बकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर आए, गुस्सा आ गया हजरत अबू बकर को, मेरी बेटी की वजह से ये चीज हुई है, हजरत अबू बकर सिद्दीक आए, मैं सवाल करूं अबू बकर सिद्दीक से कोई बड़ा है मालदार आज, नहीं है, जवाब नहीं दे रहे आप, जोर से बोलना है, नहीं है ना। अबू बकर सिद्दीक आए, कहते वह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादिउन रअसहु अला फखिही, हजरत आयशा फरमाती हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर मेरे मांडी में रखे थे, गोद में, अब सो रहे थे, फकौल हजरत अबू बकर सिद्दीक आए, हजरत आयशा क्या होना अबू बकर सिद्दीक बेटी, हदीस नंबर 4607 सही बुखारी की हदीस है, अंदर आए हजरत अबू बकर सिद्दीक का, हबस थी रसूल अल्लाह, डायरेक्ट तेरी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां इस हालत में, तूने नबी को रोक लिया है, हबस थी रसूल अल्लाह, वन्नस तेरी वजह से लोग परेशान हैं, वलैसु अलमा लोगों के पास पानी नहीं है, वलैस माहुम और लोग नमाज पढ़ना चाहते हैं, बोलना शुरू किए, डांटना शुरू किया अपनी बच्ची को, कालत आयशा, हजरत आयशा फरमाती हैं फातबनी अबू बकर वकौल माशा अल्लाह अन यकूल, जो बोल सकते थे वो बोलना शुरू किए, तब भी दिल नहीं भरा अबू बकर सिद्दीक का, वजअल युतईनुनी बियदिह, अपने हाथ से मेरी कमर पर चुबाना शुरू किए, गुस्से में आकर अपने हाथ से मेरी कमर पर चुबाना शुरू किए, मेरी कोक पर कछोके लगाए, उर्दू में यह तर्जमा करते हैं, ये हालत चल रही थी। मैं ये बताना चाहता हूं बेटी की और बेटे की अगर शादी भी हो गई ना, गलती होने पे डांटो, ये अबू बकर से बड़े नहीं हो तुम अबू बकर सिद्दीक से बेहतर तरबियत नहीं कर सकते, तुम्हारी तरबियत इसलिए खराब हो रही है जब बच्ची या बच्चा एक उम्र को आ जाता है तुम बात करते हुए डरते हो, तुम नहीं बात करते हो, मना नहीं करते हो, यही वजह है कि आज बच्चे खराब हो रहे हैं, तुम केसेस में जा रहे हो। अबू बकर सिद्दीक को देखो, शादी हो गई है, शादी होने के बाद भी डांट भी रहे हैं और छोटी सी सजा भी दे रहे हैं। ये वक्त चल रहा है बाप बेटी का, नबी सो रहे हैं गोद में, अल्लाह ने आयत उतारी आज की नमाज तरावी की, जी उसी हालत में ये आयत उतरी। कौन सी आयत पढ़े आयत कोई, जी कोई आयत पढ़े हूं आज नमाज तरावी में, आप ही साहब आप ही पढ़ रहे थे तब से, जी पढ़ मैं पढ़ू, बड़ी बेहतरीन आयत, इतनी ये आलम चल रहा था बाप बेटी का, अल्लाह ने नबी को ये आयतें उतारी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين
ان كنتم جنبا فتطهروا وان كنتم مرضى او على سفر او جاء احد من الغائط او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء اسكي بعد فلم تجدوا ماء एकदम क्लियर तुम बीमार हो सफर में हो पानी नहीं है अल्लाह कह रहा है फलम तजिदु मा अगर तुम्हारे सामने पानी नहीं है फतयम्ममु तयम्मुम कर लो सुभान अल्लाह तयम्मुम की आयत आयत तयम्मुम सुभान अल्लाह ये आयत जब नाजिल हुई बड़े सहाबी हजरत उसैद रजी अल्लाह अन उन्होंने कहा सुभान अल्लाह फकल उसैद इब्न उजैर मा हिया सुभान अल्लाह बिआलि बरकतकुम या आला अबी बकर اے ابو بکر کا خاندان تمہاری برکتوں سے امت کو اللہ برکت دے رہا ہے اور یہ تمہاری کوئی پہلی برکت نہیں ہے تمہاری وجہ سے ہمیشہ امت کو فائدہ ہی پہنچا ہے سبحان اللہ میں آخری بات ختم کروں گا انشاءاللہ تیمم کرنا کیسا ہے اسی پہ ختم درس آج کا انشاءاللہ آدمی کو غسل واجب ہے تیمم کیسا کرنا ہے آدمی کو وضو بنا کے نماز پڑھنا ہے تیمم کیسا کرنا ہے ختم کروں درس انشاءاللہ ماشاءاللہ بہت جذبے سے سن رہے ہیں سونے والے بھی اڑ گئے جی کیسا تیمم کرنا ہے جی اللہ سے دعا ہے ختم کرتا ہوں درس انشاءاللہ کیسا تیمم کرنا بھی کوئی ایک بولے انشاءاللہ سعید بھائی نام دیں گے انشاءاللہ آخری دن انشاءاللہ جی کیسا تیمم کرنا ہے کپڑے نکال کر لنگی پہن لے کر مٹی میں لینا ایسا بھی کیا ایک صحابی نے جی ہاں ایسا کیا ایک صحابی نے مکمل مٹی میں لڑے پورا لڑے تیمم کیسا کرنا ہے سبحان اللہ یہ علماء نے لکھا ہے قرآن میں اللہ نے کہا ہے اس لیے میں کہہ رہا ہوں ایسا نہیں یہ حکم ہے اللہ کا کلائی اردو میں کہتے ہیں اس کو کیا بولتے ہیں کلائی یہ ہے کلائی یہ ہے کوہنی سبحان اللہ یہ ایک مرتبہ ہی ماریں گے دو مرتبہ نہیں مار ایک مرتبہ مٹی میں ماریں گے ہاتھ اسے پھونک ماریں گے پھر کلائیوں کو اور چہرے کو مل لیں گے کلائیوں کو اور چہرے کو مل لیں گے جو نیت رہے گی وہ ہو جائے گا وضو کی نیت ہے تو پھر آپ نماز پڑھ سکتے ہیں بشرط کہ آپ بیمار رہیں پانی میں ہاتھ ڈالیں گے تو آپ کو نقصان ہو یا پھر نماز کا وقت ہو جائے آپ کے سامنے پانی موجود نہ ہو ایسی صورتوں میں جو تیمم کرنے کے لیے عذر ہے تو آپ ایسا کریں گے ایک ہی بار ماریں گے پھر پھونک ماریں گے کلائیوں تک ہاتھ کو پھر چہرے کو ملیں گے نیت دماغ میں جو ہوگی بسم اللہ بول کر اس نیت کے مطابق آپ کر سکتے ہیں اللہ سے دعا ہے اللہ عز و جل قرآن مجید کی ان آیتوں پہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ بچے اور ماں باپ کے بیچ میں محبت پیدا فرمائے اللہ بچوں کو نیک اور صالح بنائے اللہ بچوں کو والدین کا فرما بردار بنائے اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے اللہ تعالیٰ جو مر چکے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے اللہ جو رمضان باقی ہے اللہ جم کر عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ